हेलो फ्रेंड, वेलकम टू बैक माय चैनल। तो आज हम चलिए बात करते हैं खांसी की दवा बनाने की तरीका बताते हैं। खांसी की नुस्खे बताने वाली हूँ। तो फ्रेंड देख सकते हैं, ये बड़ी इलायची है। बड़ी इलायची ले करके बड़ी इलायची लिए हैं। बड़ी इलायची ले करके इसको आग में पका दिए हैं। फ्रेंड देख सकते हैं कि इसको हम आग में 4 पका दिए हैं। आग में पका करके फिर इसको ये 4 हमने पका चुके हैं। तो इसका बीजा निकाल लेते हैं हम। तो आप लोग देखते रहिएगा कैसे खांसी छूमंतर में सही हो जाएगा। ये बड़ी इलायची का दाना पका करके भूल मत पका करके इसको बड़ी इलायची के दाना निकाल लिए हैं हम। निकाल करके इसको अच्छे से इसे फिर कर देंगे। ये निकल गया है फ्रेंड, देख सकते हैं। तो फ्रेंड देख सकते हैं आप, हम सारे बड़ा इलायची का दाना निकाल चुके हैं। और मैं क्या करने वाली हूँ तो आप लोग देखिए। इसको अच्छे से कूट लेंगे महीन। हमारे पास है नहीं तो हम सिलबट्टे पे इसको ऐसे पीस ले रहे हैं। तो फ्रेंड देख सकते हैं, इसको एकदम महीन से हम भून लिए हैं। और इसी में 4 इलायची था। 8 इलायची में 4 इलायची भून दिए, 4 बचाएं। तो इसमें हम बच्चे को खांसी है तो हम इसको 3 टाइम देंगे। तो आप लोग देखते रहिए, वीडियो में बने रहिए कि मैं इसको किस तरीके से कर रही हूँ। कर दे। तो देख सकते हैं, चालू बोल रहा है। देख सकते हैं फ्रेंड कि हम इसको किसी चीज़ में आप उठा सकते हैं, कलछुल हो या छोटा सा कटोरा हो। तो मैंने इसको सारा दाना के बुकनू बना करके उठा लिए हैं फ्रेंड। अब इसको गरम करने चलते हैं। तो हमारा गैस नहीं है, गैस ख़त्म हो गया है। और आग हमारे बच्चे बाहर आग जलाए हैं। बंद ले, चालू कर दे। चालू कर दे ले। रे रमा, बंद कर जी। अभी देख सकते हैं फ्रेंड, ये 20 रुपया का हनी मंगाए हैं। गांव में मध बोलते हैं। तो इसमें मध हमने मिला दिया। मध मिला दिए हैं। आज 20 का मंगाए थे, इसमें छोटा सा और बचा लेते हैं दोबारा बनाने के लिए। और आग पे इसको रखते रहे हैं ऐसे। आग है, बुझ गया है। तो आप लोग देख सकते हैं कि ये नुस्खा बनकर तैयार हो गया है। हो गई। और इसको गरम कर देंगे। पापा 5 मिनट के अंदर नुस्खा बन के तैयार हो गया। कोई झंझट नहीं, कोई झमेला नहीं, कोई टेंशन नहीं। घर के चीज़ों में ही खांसी ख़त्म हो जाएगी। पुराना से पुराना खांसी। इसको अच्छे से थोड़ा गरम कर लेंगे। तो गरम हो रहा है। तो चलिए दोस्तों, आगे नहीं है, आग है फ्रेंड, इसमें गरम कर लेते हैं। चलिए, वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट में बताना। तुमको दी नो लो। तो आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा बन के तैयार हो गया है। इसमें ये 2 बार के बन चुका है। बच्चे के लिए, बड़े वाले बच्चे के लिए, छोटा बच्चा है तो उंगली पर लेकर ज़रा सा चटा सकते हैं। 1 साल के बच्चे के और 3-4 साल के बच्चे के लिए आधा चम्मच दे सकते हैं। बड़े बच्चों के 1 चम्मच दे सकते हैं।
तो इसको अच्छे से हम गरम कर दिए हैं। चलिए, अच्छा लगे वीडियो तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब चैनल को ज़रूर करना। बाय बाय दोस्तों, ऐसे ही अगले वीडियो में बने रहिएगा। नेक्स्ट वीडियो मैं लेकर के आऊँगी।